नमस्कार दोस्तों, आज हम बताने जा रहे हैं एस्कोरिल प्लस एक्सपेक्टोरेंट के बारे में। ये एस्कोरिल एक्सपेक्टोरेंट क्या है, कब और क्यों दिया जाता है, इसका डोज क्या है, इसका साइड इफेक्ट क्या है, सारा चीज़ बताएंगे। तब तक मेरे चैनल पर बने रहें। तो दोस्तों, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों, यह एक एंटी कफ सिरप दवा है। इसका उपयोग गले में खराश, सूखी खांसी, नाक, श्वास नली और फेफड़ों में बलगम को पतला करता है, जिससे कफ बाहर निकालने में आसानी होता है। तो दोस्तों, इसका डोज है 10 ml 3 टाइम लिया जाता है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।